यह है येलो एल्डर फ्लावर। इसके अलग अलग जगह में अलग अलग नाम हैं। जैसे कि देखो, इसको रामगोट दसलौंग के नाम से भी जाना जाता है, येलो बटर कप, सहज रोज, क्यूबन बटर कप एंड सूर्य का पौधा। ऐसे बहुत अलग अलग जगह में अलग अलग नामों से जाना जाता है। इसका साइंटिफिक नाम है क्या? टर्नरा अल्मीफोलिया। पीला एल्डर का क्या नाम? टर्नरा अल्मीफोलिया साइंटिफिक नाम है। बॉटनिकल नाम का मतलब होता है साइंटिफिक नाम का कि पूरी दुनिया में इस नाम से जाना जाता है। बाकी नॉर्मल नाम से तो इंसान नहीं पहचान पाएगा, लेकिन साइंटिफिक नाम एक यूनिक नाम होता है। इसका यूज सूजन रोधी। देखो, इसकी पत्तियों को जो है ना, जहाँ सूजन होती है ना, वहाँ पेस्ट बना के लगा लेने से सूजन कम होती है। और कफ निस्मारक, इसमें कफ निस्मारक गुण होता है कोल्ड कफ ठीक करने का। और यह MRSA, यह एक त्वचा संबंधी रोग है जो किसी एंटीबायोटिक से ठीक नहीं होता। कई बार ऐसा हो जाता है, बहुत डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। त्वचा संबंधी एक संक्रमण है। देखो, एक त्वचा संबंधी, देखो त्वचा में एक रोग होता है, यदि उसका ज़्यादा टाइम हो जाता है तो वो एक संक्रमण का रूप ले लेता है, MRSA। तो उसके प्रति एंटीबायोटिक क्रियाशीलता को बढ़ाता है। जो उसके MRSA जो बैक्टीरिया है ना, उसके प्रति एंटीबायोटिक क्रियाशीलता को बढ़ाता है। त्वचा संबंधी रोग, ज्वर एंड सूजन रोधी।